आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ वो बहुत ही यूज़फुल है आप सभी लोगों के लिए। आज के ज़माने में सभी लोग कार मेंटेन करते हैं और मोस्टली ट्रैफिक के अंदर बम्पर अड़ जाते हैं, टूट जाते हैं, साइड से निकल जाते हैं, उनकी फिटिंग आउट हो जाती है। तो ये काफ़ी इरिटेट करती है। और हम जब वो गाड़ी को, उस कार को लेकर डेंटर के जाते हैं तो डेंटर तुरंत ही बोलता है कि साहब नया बम्पर लगेगा। तो हम इतना खर्चा क्यों करें, कार में नया बम्पर क्यों लगाएं, जबकि वही काम छोटे बजट में भी हो सकता है। और मैं आज उसी टॉपिक पर आपसे बात करना चाह रहा हूं कि कम बजट के अंदर हम हमारी कार का बम्पर रिपेयर कैसे करें, और ये कहाँ होगा, और ये किस तरह से होता है। उसका पूरा सटीक वीडियो मैं आज आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा प्रैक्टिकली कि जो बम्पर आउट हो जाते हैं, क्रैक हो जाते हैं, टूट जाते हैं, उनको कम बजट में कैसे रिपेयर किया जाए, ताकि हमें नया न्यू बम्पर कंपनी से लाकर डलवाना ना पड़े और काफ़ी इन्वेस्टमेंट हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज सेविंग करते हैं अपनी कार के बम्पर पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। चलिए दोस्तों, अब मैं दिखाता हूँ आपको कि किस तरह के बम्पर आउट हुए हैं। ये देखिए, ये लॉक से बाहर निकल लाइन आउट हो चुकी है। और इधर भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये अपने लॉक से आउट हो चुके हैं और लाइनिंग आउट हो चुकी है। तो गौर से देखिए आप। आज हम इन्हीं बम्परों को रिपेयर करेंगे। चलिए, अब आप गौर से देखिएगा। इसकी जो ये ब्लेड है, ये इसमें जुड़ी हुई होती है, बट किसी रीज़न से ये टूट के बम्पर से अलग हो गई। और अगर आप ऐसी कंडीशन में कार को मैकेनिक के लेके जाओगे, डेंटर के, तो बम्पर नया लगेगा डेफिनेटली। लेकिन देखिए आप इस पत्ती को, ये देखिए आप इस पत्ती को तार के सहारे से टू साइड होल कर कर और एक तार को उसमें पिरोया जा रहा है। ये प्रोसेस बिल्कुल एक टाँके की तरह है। जैसे हम जाते हैं, चोट लग जाती है, डॉक्टर हमारा टाँके लगाता है, बिल्कुल वैसे ही इसको फॉलो करना है। और ये आगे का बम्पर काफ़ी ज़्यादा डैमेज था, जिसको देखिए आप, वही टाँके वाली थेरेपी अपनाई जा रही है। जी हाँ, जो डॉक्टर टाँके लगाते हैं चोट लगने पर, सेम वही प्रोसेस हमें फॉलो करना है। टू साइड होल करके, और जो आरसीसी का वायर होता है जिससे हम सरिये बांधते हैं, उनको आपस में जोड़ के और बैक साइड में घुमा के जोड़ना है। ये देखिए आप, देखिए बहुत क्लोजर देखिए आप। ये टाँकों बिल्कुल डॉक्टर के टाँकों की तरह हैं। देखिए आप, स्टिच, जो डॉक्टर स्टिच लगाते हैं बिल्कुल वैसे के वैसे ही हैं ये। तो इससे ये बम्पर काफ़ी टूटा हुआ था, फ्रंट वाला नीचे से काफ़ी डैमेज था। तो हमने उसको ये तार की सहायता से होल करके आपस में जोड़ दिए। अब इनको जोड़ने के बाद ये बिल्कुल आपको आउटसाइड से बिल्कुल फ्रेश नज़र आएंगे। अब चाहो तो आप ऐसे ही काम चला लो, और चाहो तो आप इसको जब पेंट करेंगे तो इसमें प्रोटीन भर दिया जाएगा और ये तार दिखना बंद हो जाएगा। तो जब तार दिखना बंद हो जाएगा तो उसके ऊपर कलर आ जाएगा। अब देखिए, ये जो मैंने आपको पहले दिखाया था, कितनी शानदार फिनिशिंग हो चुकी है, कितना शानदार बम्पर सेट हुआ है। ये देखिए, ये भी आउट था, कितना शानदार बम्पर सेट हुआ है। ये देखिए, आगे का भी काम चल रहा है, बिल्कुल आगे का भी काम चल रहा है। और इसी इसी तरह आप आगे का भी बम्पर बिल्कुल प्रॉपर हो जाएगा। और इसको देंगे, ज़्यादा लंबा वीडियो ना बने, इसलिए मैं आपको इसमें शॉर्ट में ही दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि फिटिंग चालू हो चुकी है, और मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कितनी शानदार फिटिंग आएगी इसकी। तो आप बिल्कुल इस तरह से इस बम्पर को रिपेयर कर सकते हैं, डेंटर को राय दे सकते हैं कि आप मेरा बम्पर इस तरह से कर दीजिएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें, और अपना प्यार मुझे देते रहें। हयात मोटर ऐसे ही यूज़फुल वीडियो आपके लिए लाता रहेगा।
थैंक यू फॉर वॉचिंग हयात मोटर्स।